अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल फीस साजिद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उमर ऑटो सर्विस एंड मैकेनिकल वर्कशॉप। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हम आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो अच्छी लगे तो उसको ज़रूर शेयर किया करें। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि अक्सर भाई हमारे पास आते हैं कि उस्ताद जी हमें मोटरसाइकिल चेक करके दें, हेड से आवाज़ जो है नहीं छोड़ रहा। तो जब हम उसकी आवाज़ चेक करते हैं तो वो आवाज़ अक्सर जो देखने में आती है ना, वो हमारी होती है टाइमिंग चैन की। तो हमें उन्हें कहते हैं जी आप इसका जो टाइमिंग चैन है वो तब्दील करवा लें। वो आगे से कहते हैं उस्ताद जी हमने कुछ दिन पहले ही है जो है ना टाइमिंग चैन इसका तब्दील करवाया, तो फिर भी ये आवाज़ नहीं छोड़ रहा। दोस्तों, उसके बारे में आपको बताना था कि वो आवाज़ किस चीज़ की होती है और वो आवाज़ कैसे जाती है और इसमें हमारी परेशानी जो है उसका क्या आसान हल है। ठीक है ना दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टाइमिंग चैन की। तो ये होता है हमारा जो टाइमिंग चैन है जिसको हम बोलते हैं टाइमिंग चैन। ठीक है, तो हम बात कर लेते हैं CD70 मोटरसाइकिल की। और ये जो हमारे पास ज़्यादा चलते हैं चाइना के, या आप ऑपरेटर की बात कर लेते हैं। तो CD70 में ये जो टाइमिंग चैन आ रहा है, चाहे वो नया मॉडल हो चाहे वो पुराना मॉडल हो, उसमें 82 लिंक का चैन फिट होता है। आपने ये बात नशीन कर लेनी है। कभी भी आपने मोटरसाइकिल खोलना है तो आप बेफिक्र होकर नया चैन जब भी डालना है आप 82 लिंक का उसके अंदर डालेंगे। ठीक है। तो साथ दोस्तों, इसके ये दो गोटे होती हैं, इसको बड़ी गोट बोलते हैं। ये देख सकते हैं कि ऊपर से बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, ये घिस चुकी है। और ये जो दूसरी थी ये अभी चल सकती थी, लेकिन ये दोनों सेट ही होती है। तो इसको हम बोलते हैं टाइमिंग चैन और गोटे। अक्सर दोस्तों ये दो चीज़ें ही ख़राब होती हैं जिनको हम तब्दील करते हैं, जिससे क्या होता है हमारे मोटरसाइकिल की साउंड ठीक हो जाती है। ज़्यादातर यही मसला होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया, CD70 में ये 82 लिंक का चलता है और चाइना के मोटरसाइकिल में ये 84 लिंक का आता है। और जो हमारा प्रेडर मोटरसाइकिल है उसमें भी 84 का होता है। इसके अलावा और भी मोटरसाइकिल हैं जैसे सुजुकी वगैरह, उसमें फिर बड़े चैन भी आते हैं 88 लिंक के वगैरह वगैरह। हम फिलहाल इन दोनों पे ही बात करते हैं क्योंकि ज़्यादातर हमारे पास यही आते हैं। ठीक है दोस्तों, पहली तो बात है जब आपने ये तब्दील करनी है, ये दोनों चीज़ें तब्दील किया करें। कुछ भाई करते हैं कि चैन वही रहने देते हैं और गोटे तब्दील कर लेते हैं, जो कि कभी कभार तो गुजारा हो जाता है लेकिन आवाज़ मुकम्मल नहीं छोड़ता। इसलिए बेहतर हाल ये है कि आप ये दोनों चीज़ें तब्दील करें। ये सेट भी मिल जाता है कंपनी का, अगर आप वो लेना चाहें वो भी ले सकते हैं। अगर आपने अलग अलग भी लेना है तो दोस्तों ये दोनों चीज़ें ले बगैर आपकी अपनी चॉइस है, अच्छे नहीं या हल्के लें, वो आपकी अपनी चॉइस है। मैं जो आज आपको मेन पॉइंट की बात बताने वाला हूँ उसकी तरफ भी जाते हैं। ठीक है। साथ दोस्तों, इसका होता है ये टेंशन रॉड। तो अक्सर औकात ये आप देख सकते हैं कि ये इसकी गोली ख़राब होगी, बाहर आ गई। अक्सर भाई इसकी तरफ तवज्जो नहीं करते, टाइमिंग चैन नया डाल लेते हैं और आवाज़ नहीं छूटती। तो वो इस राड की वजह से आवाज़ होती है, क्योंकि इसने प्रेशर के ज़रिए चैन को थोड़ा सा टाइट करके रखना होता है। जब ये गोली ख़राब हो जाती है तो प्रेशर हमारा फिर ठीक तरह से नहीं रहता, तो इसलिए भी आवाज़ नहीं छोड़ता। तो जब आपने चैन डालना है आपने इसको भी चेक कर लेना है, अगर ये ख़राब हो तो तब्दील ज़रूर कर लिया करें। मेरा तो वैसे मशवरा है कि जब भी आप टाइमिंग चैन तब्दील करें इसको साथ ज़रूर तब्दील कर लिया करें। मैं वैसे ऐसे ही करता हूँ। लेकिन अगर कोई कस्टमर ऐसा भी है जो कहता है जी गुंजाइश कर दें, या उसका आपको लगता है कि ठीक है चल जाएगा, तो आप वो पहले वाले भी चला सकते हैं। ये इसके ऊपर टेंशन रबड़ होती है, आप वो तब्दील कर सकते हैं। ठीक है। तो इस चीज़ का आपने भी ख्याल करना है। तो कुछ भाई गुजारा करने के लिए क्या करते हैं कि ये स्प्रिंग की थोड़ी सारी तार टाइट कर देते हैं, लेकिन दोस्तों वो ज़्यादातर नहीं चलता। कुछ ही दिनों में ये जो गोटे होती हैं फिर सारी की सारी जो है वो ख़राब हो जाती हैं। ठीक है। तो ये तो बात होगी यहाँ तक। साथ दोस्तों, ये होती है हमारी एल पंप की गिरानी। लेकिन ये देखेंगे कैसी इसकी हालत हो चुकी है। ये आज एक मेरे पास मोटरसाइकिल आया था, तो मैंने उसकी खोली है तो उसके अंदर से कुछ इस तरह की कंडीशन बनी हुई थी, गिरारी चल चल कर ऐसे घास चुकी थी। ठीक है ना। तो मैंने सोचा चलो आज इसी टॉपिक पे वीडियो बना देता हूँ ताकि दूसरे भाइयों को फ़ायदा हो जाए। तो ये वैसे गिरारी इस तरह की होती है, ये इसके अंदर ये भी निकालने की जरूरत नहीं है, वैसे ही आपको दिखा देता हूँ। यानी कि ये इतनी बड़ी होती है लेकिन ये चल चल करके ऐसे घिस चुकी होती है। दोस्तों, जब ये गिरारी घिसती है ना, इससे मोटरसाइकिल के अंदर एक नया फॉल्ट आ जाता है जो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वो फॉल्ट दोस्तों क्या आता है अभी आपको बताता हूँ। ये जो गिरारी होती है इसको हम बोलते हैं एल पंप की गिरारी। तो जब ये गिरारी जैसे कि इसकी कंडीशन बन चुकी है, जब बन जाती है ना दोस्तों, तो फिर क्या होता है हमारा जो मोटरसाइकिल है
उसके अंदर हेड जो है उसको तेल नहीं मिलता। ये मेरे पास एक हेड पड़ा है, मैं आपको समझाने के लिए इसको सामने रख लेता हूँ। ये इसको बोलते हैं हम हेड, ठीक है। तो जब वो गरारी ख़राब हो जाती है तो इस हमारे हेड के हिस्से के अंदर एल नहीं आता। पिस्टन के अंदर एल आता रहता है, क्योंकि जो पिस्टन होता है ना उसको एल देना होता है कनेक्टिंग रॉड ने, तो उसके अंदर तो एल आता रहता है। लेकिन ये जो दोस्तों हमारा हेड होता है ना, हेड, इसके अंदर एल नहीं आता। जब इसके अंदर एल नहीं आता तो फिर क्या फॉल्ट करता है मोटरसाइकिल, वो भी अभी आपको बता देता हूँ। तो ये मैंने बाहर से निकाल कर रखी थी। ये होती है हमारे रॉकर, ये देख सकते, नज़र आ सकते। तो ये जब खुशक चलते हैं बगैर तेल के तो ये घीस जाते हैं, नज़र आ रहा दोस्तों। इनकी कुछ इस तरह की कंडीशन बन जाती है। ये दूसरा भी देख लें ऐसे। तो चलना इन्होंने जो होता है वो इस केम के साथ होता है, ठीक है। तो ये जो जगह है ये भी डाउन हो जाती है, ये वाली नज़र आ रही है। तो यहाँ से फिर आवाज़ शुरू कर देता है मोटरसाइकिल। अगर आप ऐसे देखें इसका बैरंग तो वो भी इसका ख़राब हो चुका है। और इसके ख़राब होने की वजह क्या है कि इसको एल नहीं मिला। ये तो भी मैंने दोबारा उसको स्टार्ट किया था तो उसके अंदर से फिर ये आवाज़ आनी शुरू हो गई थी। फिर मैंने दोबारा उसका हेड खोला और खोल कर ये मैंने चीज़ें उनकी दोबारा डाली हैं। तो पहले ये बिल्कुल खुशक थी। तो ये देख सकते हैं बैरंग इसका ये भी ख़राब है और ये भी ख़राब। तो ये भी आवाज़ ऐसे ही करती है जैसे हमारा टाइमिंग चैन आवाज़ कर रहा है या हमारे टैपर लूज होते हैं। तो अक्सर भाई कहते हैं जी हमने टाइमिंग चैन भी डाल लिया, जिस तो आज टेंशन रॉड भी धो रही है लेकिन आवाज़ नहीं की। तो दोस्तों वो आवाज़ होती है इन दो चीज़ों की जो कि मैंने आपको बता दी है, रॉकर की और हमारी हेड के केम की। तो अगर आपके पास भी इस तरह का केस आता है कि मोटरसाइकिल की ये जब आपने खोला है तो ये जो एल पंप वाली गरारी है जो मुकम्मल ख़त्म हो चुकी है, तो आप उसी वक्त ही जान लें कि इसका जो हेड है वो आवाज़ नहीं छोड़ेगा। तो आप उनको बता देंगे हम ये टाइमिंग चैन तो आपका डाल रहे हैं लेकिन आपकी आवाज़ तब भी जाएगी जब आपने ये दो चीज़ें दोस्तों तब्दील करनी है, ठीक है ना। अगर आप ये तब्दील नहीं करेंगे तो फिर चैन की तो आवाज़ बंद हो जाएगी लेकिन हेड की आवाज़ जो है वो फिर नहीं जाएगी। तो दूसरा आपको ये मशवरा है कि जब भी आपने डालना है, ये मैंने नया सामान रखा है, ये हमारा टेंशन रॉड होता है, ये देख सकते हैं मुकम्मल सेट बना हुआ है, ठीक है ना, स्प्रिंग के साथ होता है। ये आप डालें, साथ ये आप बोटें डालें। ये देख सकते हैं कि दोनों छोटी बड़ी दोनों सेट है। साथ आप टाइमिंग चैन डालेंगे। तो ये टाइमिंग चैन जैसा मैंने आपको बताया था ये इनके ऊपर लिखा होता है कि कौन सा लिंक है। ये देख सकते हैं कि ये 84 लिंक है, ये चैनल में हम चलाएंगे, नज़र आ रहा है। तो 82 जो होता है वो CD70 का होता है। ये चीज़ें आपने डालते वक्त देख लेना। साथ ये वाली जो मैंने आपको केम बताई थी आप इसकी ये तब्दील कर लें। तो इसमें थोड़ा सारा फ़र्क होता है, वो आपने जब पहले वाली निकालनी है उसको देख लें। साथ आप ये जो गरारी है वो तब्दील कर लें, ठीक है। तो मेन दोस्तों जो आज की मेरी वीडियो का टॉपिक था ना आपको समझाना, वो इन दो चीज़ों के बारे में आपको बताना था कि अगर आपने टाइमिंग चैन तो डाल दिया है, सब कुछ डाल दिया, लेकिन आवाज़ मोटरसाइकिल आपका नहीं छोड़ रहा, हेड से अंदर से आवाज़ आ रही है, तो फिर वो आवाज़ इन दो चीज़ों की होगी। आप इसको तब्दील कर लें। बकाया अलग बात है अगर मोटरसाइकिल पुराना है तो उसके कनेक्टिंग रॉड की भी आवाज़ हो सकती है, या उसका पिस्टन लूज हो तो वो भी आवाज़ करता है, या इंजन की कोई और भी आवाज़ हो सकती है, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन ये जो मेन आजकल मसला बनता है हेड में, तो वो इन दो चीज़ों से बनता है। बकाया अगर मोटरसाइकिल के अंदर मुकम्मल मोबाइल ख़त्म हो चुका है तो फिर वो कनेक्टिंग रॉड भी आपका आवाज़ कर सकता है, पिस्टन भी कर सकता है। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि इंजन के अंदर तो एल होता है, जब ये हमारी गिरारी ख़राब होती है तो उसकी वजह से फिर जो चीज़ें ख़राब होती हैं वो ये चीज़ें होती हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। एक ये दोस्तों केम और दूसरे दोस्तों ये रॉकर। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए कारआमद और फ़ायदेमंद होगी। तो अगर आपके भी मोटरसाइकिल को ये प्रॉब्लम है तो ये जो मैंने चीज़ें आपके सामने रखी हैं अभी आपको दोबारा दिखा देता हूँ। तो ये चीज़ें आपने सिर्फ तब्दील करनी है, इंशाल्लाह आपके मोटरसाइकिल की आवाज़ जो है वो ज़बरदस्त हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये वाली आप चीज़ें तब्दील कर देंगे तो मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ इंशाल्लाह आपके मोटरसाइकिल की जो आवाज़ है ना वो बिल्कुल नए की तरह हो जाएगी और साउंड भी बेहतरीन हो जाएगी, और ये बिल्कुल थोड़े सारे पैसों में ये चीज़ें तब्दील हो सकती हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। तो इसी के साथ आज की हमारी वीडियो का इख्तिताम होता है। इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए।